जी हाँ दोस्तों, आज जावद में बहुत तेज़ बारिश हो रही है। ओले के साथ ओले भी गिर रहे हैं, गाड़ी के ऊपर ओले गिरे हुए हैं और साजिए भी बहुत है आज। टेंट भी उड़ गए हैं, चद्दर भी उड़ गए हैं आंधी तूफान के साथ। बहुत तेज़ बारिश हो रही है जावद में। अभी ओले गिरे हुए पड़े हैं गाड़ी के ऊपर।